कश्मीर में तांबे के बर्तनों और इस धात की बनी दूसरी घरेलू और आरइशी अशिया के इस्तेमाल की रिवायत सात सौ साल से ज़्यादा पुरानी है मौरखीन कहते हैं कि इस सनत को वादी में सबसे पहले इराक़ और ईरान से आए हुए कारीगरों और ताजरों ने मुतारफ कराया था कश्मीर में बहुत पहले ज़माने से हिंदू पीरियड में लोकली कापर माइनिंग की जाती थी कॉपर बहुत पहले से यहाँ निकाला जाता है लेकिन कॉइन्स के लिए इस्तेमाल होता था लेकिन कॉपर इन मुस्लिम पीरियड एज़ यूटेंसल जो ये बर्तन वगैरह बन रहे ये मुस्लिम पीरियड में हम देखते हैं उस मुस्लिम पीरियड में बाहर से बगदाद से इराक से यहाँ कुछ के भी ले आए हैं जिन्होंने ये काम किया बर्तन मसलन अब भी इनकी ज़रा वही है बगदादी फैमिली यहाँ कापर काम का काम करती है यानी यहाँ काम जानते थे कापर का कर लोग कश्मीर में तांबे के बर्तनों और दीगर अशिया की मकामी सन्नत रोज़गार का अहम जरिया है इस बारे में अगरच सरकार की तरफ से अदादोशुमार दस्याब नहीं इस पेशे से वाबस्ता बाज़ अफराद का कहना है कि ये सनत और इसे हासिल होने वाली आमदन जिसमें करोड़ों रुपए का ज़र मुबाद भी शामिल है मकामी मीशत को इसकाम बख्शने में अहम किरदार अदा करती हैं और वाबस्ता काफ़ी सारे लोग हैं कश्मीर में तकरीबन फिफ्टी परसेंट लोग इसमें वाबस्ता दी इस काम में डिमांड भी माशाल्लाह अच्छी है डिमांड की कोई कमी नहीं है और वैरायटी भी लोग नया नया ढूंढ रहे हैं कुछ एक्स्ट्रा होना चाहिए कोई वैरायटी अच्छी हो और जहां दुनिया भर में प्लास्टिक और शीशे के बर्तन आम इस्तेमाल हो रहे हैं कश्मीर में तांबे के बर्तनों की मांग रोज़ बरोज़ बढ़ रही है डिमांड ज़्यादा है और इसमें बहुत सारे बिजनेसमैन जो है जो मैनुफेक्चरिंग जो आर्टिज़म्स हैं वो इसमें निवाल भाई और अच्छा खासा काम कर रहे हैं और डिमांड दिन-ब-दिन दिन हमारी बढ़ रही है और दिस इज बेसिकली प्राइसलेस मांग में इजाफे की एक वजह कोरोना वायरस भी है बहुत से लोग ये समझते हैं कि इन बर्तनों का इस्तेमाल वबा के दौरान मदाफती निजाम के लिए अच्छा है मगर इसका कोई साइनेसी सबूत मौजूद नहीं कोविड ने अगर एक तरफ हमारे लिए नई परेशानी खड़ा कर दी वहीं ये हमारे कारोबार के लिए फायदेमंद साबित हुआ है कोविड से मतलब मैं ये कह सकता हूँ कि कॉपर की डिमांड हर किसी आइटम में तकरीबन 20 टू 30 परसेंट एनहेंस हो गई है कारीगरों को खदशा है कि मशीनों का बढ़ता हुआ इस्तेमाल हाथ से तांबे पर नकाशी करने वालों का काम छीन सकता है मगर उन्हें उम्मीद है कि कश्मीर की रिवायती दस्तकारी की कदर करने वाले इस हुनर को खत्म नहीं होने देंगे